जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद है जी आपके बर्ड्स और आप खैर आफियत से ही होंगे। सीज़न ऑलमोस्ट 10 दिन रह गए हैं। सितंबर में लोग यकम से तो बॉक्स लगाना स्टार्ट कर देते हैं। जिस तरह का मौसम चल रहा है तो मेरे ख़्याल से कुछ लोग पहले ही लगा देते हैं, बगैर एसी वाले भी। एसी वालों ने तो शायद अगस्त में ही लगा दी हो। तो लेकिन ये है कि जो बाकी हज़रात हैं हमारे जैसे भी, वो फिर सितंबर का वेट करते हैं। तो जोड़ा अभी इसमें काफ़ी ज़्यादा जो है मेरे जोड़े लग गए हुए हैं। तो जब वीडियोस वगैरह ऐसे कैप्चर पे बनाते हैं तो इसमें बर्ड्स जो हैं वो काफ़ी हिलजुल करते हैं, तो आइडिया नहीं होता। लेकिन इसके तरफ से काफ़ी ज़्यादा जोड़े मेरे पहले ही लगे हुए थे, जो कि ब्रीडर थे, वो इकट्ठे ही बैठते हैं अभी भी। और कुछ अडल्ट्स पेयर मैंने छोड़े थे, उन्होंने कुछ ब्रीडर्स को तोड़ के आपस में मैचअप कर लिए। लेकिन ये है कि काफ़ी ज़्यादा जोड़े इसके अंदर से मेरे लग गए हैं। अब जो नहीं लगे वो उनकी थोड़ी सी टेंशन है। तो जोड़ा मेरे ख्याल से ये इस तरह की सिचुएशन में बड़ा अच्छा जोड़ा लग जाता है और वो बड़ी अच्छी ब्रीड करता है। आपने कॉलोनी में बर्ड छोड़े हों तो बड़े अच्छे तरीके से आप जोड़ा लगा सकते हैं, जो कि खुद से लगता है। जो खुद से जोड़ा लगता है वो फिर बहुत अच्छी ब्रीड करता है। लेकिन इसमें सबसे बड़ा मसला क्या आता है कि इस सारी कॉलोनी में उस जोड़े को आप कैसे पकड़ते हैं और कैसे मैनेज करते हैं, वो सबसे बड़ी टेंशन है। तो उसके लिए मेरे पास तो सिर्फ एक ही हल था, बॉक्स का, कि बॉक्स अंदर रख के, और लेकिन उसको भी पकड़ना बहुत मुश्किल है। वो इतना आसान काम नहीं है कि आप बॉक्स अंदर रख दें और उसको फिर आप उसी जोड़े को फ़ौरन जाके पकड़ लें। वो मोस्टली रात के टाइम ये काम किया जाता है, क्योंकि जब वो जोड़ा बॉक्स के अंदर गया होता है तो उसको दरवाज़ा खुले भी तो वो अंदर ही बैठा रहता है। मोस्टली होता क्या है कि जैसे ही आप अपने शेड का दरवाज़ा ओपन करते हैं तो सारे के सारे बर्ड्स उड़ जाते हैं। हत्ता कि जो दाना नहीं भी नीचे खा रहे होते हैं वो भी उड़ जाते हैं। वो फिर आप उनको मैं जज नहीं कर सकते कि इसमें से जोड़ा कौन सा था। है बहुत मुश्किल काम, लेकिन ये है कि जोड़ा इस सिचुएशन में लगता भी बहुत अच्छा है। तो अब यही टेंशन है। ये कुछ बर्ड आपको आठों टेम हो जाते हैं। ये देखें जी, टांग पे बैठ गया मेरी।